नमस्कार दोस्तों, टेक डेज में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे लॉजिटेक X50 ब्लूटूथ वायरलेस स्पीकर की। हालांकि X50 लगभग 2 साल पुराना होने वाला है, पर फिर भी अगर इसकी क्वालिटी की बात करें तो आज भी ये स्पीकर काफ़ी अच्छा है। मैं पिछले 1.5 साल से इस स्पीकर को यूज़ कर रहा हूँ और काफ़ी इंप्रेस हुआ हूँ इसके साइज़ से और इसकी आउटपुट से। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं स्पीकर की स्पेसिफिकेशंस के बारे में। जब भी हम किसी ब्लूटूथ स्पीकर को कंसीडर करते हैं तो हमें सिर्फ 3 बातों का ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहला कि उसकी पावर आउटपुट क्या है, दूसरा उसकी बैटरी लाइफ कैसी है, और सबसे इंपॉर्टेंट बात उसकी साउंड क्वालिटी कैसी है। तो पावर आउटपुट की बात करें तो लॉजिटेक X50 आपको देता है 3 वॉट का पावर आउटपुट, जो फिगर्स में तो कम लगता है पर काफ़ी अच्छा साउंड देता है आपको। बैटरी की बात करें तो लॉजिटेक ने इसमें आपको दी है 750 mAh की बैटरी, जो लॉजिटेक के मुताबिक 5 घंटे का प्लेबैक टाइम देती है। हालांकि जब से मैं इस स्पीकर को यूज़ कर रहा हूँ 5 घंटे से भी ज़्यादा का मुझे प्लेबैक टाइम मिलता है इस स्पीकर से। डिज़ाइन की बात करें तो काफ़ी कॉम्पैक्ट डिज़ाइन है, हाथ में एकदम फिट आ जाता है और काफ़ी हल्का भी है। लगभग 140 ग्राम के अराउंड इसका वेट है। आप जब ये स्पीकर नया खरीदेंगे तो बॉक्स में आपको मिलेगा एक स्पीकर, एक माइक्रो USB टू USB चार्जिंग केबल, साथ में पावर अडेप्टर नहीं मिलता है और कुछ डॉक्यूमेंटेशन। बटन्स की बात करें तो यहाँ पे सेटअप काफ़ी सिंपल है, सिर्फ 3 बटन्स हैं। एक पावर बटन है, एक वॉल्यूम अप और एक वॉल्यूम डाउन। उसके अलावा साइड में आपको 2 पोर्ट्स मिलते हैं, एक ऑक्सिलरी पोर्ट और एक माइक्रो USB पोर्ट चार्जिंग के लिए। इसको अपने फ़ोन के साथ कनेक्ट करना काफ़ी सिंपल है। सिंपली पावर बटन को दबाइए, उसके बाद पावर बटन को प्रेस करके रखिए 4 से 5 सेकंड के लिए। अब ये पेयरिंग मोड में आ जाएगा, कनेक्टेड। तो फटाफट से इसकी साउंड क्वालिटी को टेस्ट करते हैं। मैं यहाँ 2-3 ट्रैक्स प्ले करके आपको दिखाता हूँ। While you and me repeat, this bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. जैसे कि आपने सुना कि 3 वॉट के हिसाब से इसका साउंड काफ़ी लाउड है। मैंने जो गाने प्ले किए हैं वो मैंने 60-70% वॉल्यूम पे ही प्ले किए हैं। बेस काफ़ी अच्छा है पर बूम बूम नहीं है। 3 वॉट के स्पीकर में हम बूम बूम एक्सपेक्ट भी नहीं करते हैं। इसके अलावा अगर इसको मैं फुल वॉल्यूम पर भी चलाऊँ तो डिस्टॉर्शन बहुत कम है, साउंड क्रैक नहीं होता है अगर पूरी वॉल्यूम भी इसकी मैं कर दूँ। इसके अलावा वोकल्स काफ़ी क्लियर हैं। अगर हम यूट्यूब पर कोई शो देख रहे हैं या अगर कोई इंटरव्यू देख रहे हैं तो काफ़ी क्लियर साउंड सुनाई देता है। बैटरी लाइफ की बात करें तो लॉजिटेक क्लेम करता है कि इसकी बैटरी 5 घंटे का प्लेबैक टाइम देगी, पर पिछले 1 साल से मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ और मुझे लगता है कि इसका बैकअप 6-7 कभी कभी 8 घंटे का भी बैकअप मिल जाता है, क्योंकि मैं इसको प्ले करता हूँ लगभग 50-60% वॉल्यूम पर। अगर इस स्पीकर की कमियों की बात करें तो सबसे बड़ी जो कमी मुझे लगती है वो है इस स्पीकर का प्राइस। ये स्पीकर मैंने लास्ट ईयर लिया था रफली 1100 की रेंज में। आज की डेट में फ्लिपकार्ट पर ये लिस्टेड है 1500 रुपये में, पर आउट ऑफ स्टॉक है अभी।
अमेज़ॉन पर ये लिस्टेड है 1800 रुपये में। तो 1800 के हिसाब से आई थिंक ये थोड़ा सा कॉस्टली डील है आज की डेट में। तो अगर किसी दिन सेल में आपको ये 1100 से 1150 की रेंज में अगर आपको ये मिलता है तो बिल्कुल चूकिए मत और इस स्पीकर को ले लीजिए, क्योंकि 1100 की रेंज में काफ़ी अच्छी क्वालिटी है इसकी। पर अगर 1800 रुपये की बात करें तो 1800 रुपये में ये काफ़ी कॉस्टली है। इस प्राइस में तो हमें फिलिप्स के HP मिनी साउंड बोर्ड, इवन बोट ट्रक भी 1500 से नीचे में मिल जाते हैं, जो इससे थोड़ी बेटर ऑप्शन है। तो दोस्तों ये था मेरा रिव्यू लॉजिटेक X50 के ऊपर। आई होप आपको ये रिव्यू पसंद आया होगा। अगर आपको लगता है कि रिव्यूज़ में मुझे कुछ और चीज़ें भी इंक्लूड करनी चाहिए तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए। मैं नेक्स्ट जो स्पीकर्स को रिव्यू करूँगा उसमें उनको मैं ज़रूर टेस्ट करूँगा या उन बातों को ज़रूर आपको बताऊँगा। इसके अलावा इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन टेक केयर एंड हैव अ ग्रेट टाइम। और हाँ, एक और बात, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना यार। तुम वीडियोज़ देखते हो पर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और साथ में यार वो जो बेल आइकन है ना उसको भी दबा देना। बड़ी अच्छी आवाज़ आती है उसमें से।